ओ दिव्यो, ये देखो, ये क्या, ये सब सारी गाड़ियां तो खाई में गिरने जा रही। ओ नो नो नो। ओ माय गॉड, इसके पीछे कितनी सारी गाड़ियां लगी हुई हैं। ये देखो, पुलिस की गाड़ी, ऑयल टैंकर, ओ नो नो नो, जीप। ओ माय गॉड, इतनी सारी गाड़ियां। ओहो हो, क्या होगा। ओ नो नो नो, ये गाड़ी तो गिरने वाली है। नो, ये तो गिर गई। ओहो, ये टेम्पो को देखते हैं। नो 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 नो, मैं गिर जाऊंगा। ओ नो, ये खाई में गिर गया। ओ चलो, इस पुलिस की गाड़ी को देखते हैं। नो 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 नो। ओहो, और इस ऑयल टैंकर को देखते हैं। नो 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 नो। ओहो, ये तो इसके ऊपर खड़ा हो गया। नो, ये देखो, ये सब की सब फंस गई। ओ माय गॉड, ये देखो, पीछे एक जीप की गाड़ी लगी हुई है। ओहो, ये देखो, ये इसको धक्का मार रही है। नो, ओ नो नो नो, ये देखो, इसने इसको धक्का मार दिया और ये दोनों गाड़ियां टेढ़ी हो गई। ओ माय गॉड, ये देखो कैसे फंसी हुई हैं सारी गाड़ियां। चलो और देखते। ओ माय गॉड, पीछे से कमांडो वाली गाड़ी आ रही है। नो, ओहो, अब क्या होगा। ये तो इस रोड पे चल भी नहीं पा रही है। ये देखो, ये तो फंस गई है इस रोड पे, इसका चक्का ही फंस गया है। ओहो, हेल्प मी हेल्प मी हेल्प मी। ओ नो, ये तो गिर भी गई। ओ माय गॉड, ये जीप तो गिर गई। ओहो, ये तो इसके नीचे जा रही है। नो नो नो, ओहो, इसका तो खड़ा हो गया। ओ माय गॉड, यही ये सबको भूंज न दे। बुम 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 बुम। नो, चलो चलो चलो। ओहो, इसके नीचे चली गई। और हमारे पास है पीछे एक बड़ा सा ट्रैक्टर। चलो इसे देखते हैं। ओ नो, तुम कहाँ जा रहे हो। वो सब गाड़ियाँ तो पहले से ही फंसी हुई हैं। ओ नो, इसने इसको धक्का मार के गिरा दिया इस गाड़ी को। ओ हो, चलो इस जीप को खड़ा कर देते हैं। चलो खड़े हो जाओ जीप वाले भाई। ओहो, ये तो इसको धक्का मार रहा है। नो नो नो, इधर से निकल जाओ। नो, ये बाहर आ गई जीप। चलो और देखते हैं और क्या क्या है। ये सब खाई में गिरे रहो। ओ माय गॉड, यहाँ एक खाई में इतनी सारी चीज़ें गिरी हैं। और ये देखो, यहाँ एक एरोप्लेन है। ओहो, ये देखो, ट्रैक्टर। ओहो, ये गुड्डा तो रोड बना के बैठा है। ओ माय गॉड, और ये देखो, इतने सारे खिलौने। वाह, ओ माय गॉड, यहाँ पे इतने सारे खिलौने की दुकान है क्या ये। ओ माय गॉड, ये जेसीबी उठा के देखते हैं ये क्या करती। ओ माय गॉड, चलो इसे चला के देखते हैं। और ये क्या, यहाँ क्या है, ये ईटी के पीछे। ओ माय गॉड, ये गोरिल्ला यहाँ पे बैठा है कब से। चलो चलो चलो, तुम यहाँ पे जाओ। ओ माय गॉड, ओहो, इस बक्से में क्या है, चलो देखते हैं। ओहो, ये देखो, एक गाड़ी। ओहो, इसके अंदर तो लॉयन बंद था इस गाड़ी के अंदर। वाह, ओहो, ये इसको धक्का मार रही है। नो, इसने जेसीबी को धक्का मार दिया। ओहो, इसने तो इसको धक्का मार दिया। ओ माय गॉड, और यहाँ क्या है, ये मिट्टियों पे। ओ नो नो नो, यहाँ पे तो बड़ी सी गाड़ी गिरी पड़ी हुई है। उठा देते हैं। चलो चलो, हेल्प मी ओके, आई विल हेल्प। ओ आई एम ट्राइंग। ओ माय गॉड, ये उठ गई। ओहो, ये गुड़िया यहाँ क्या कर रही, इसकी हेल्प कर देते। चलो बैठे गुड़िया तुम हमारे डंपर ट्रक में। वाह, ओ माय गॉड, ये देखो दिव्यू, यहाँ पे एक बड़ी सी कमांडो जीप गिरी, इसकी भी हेल्प कर दे। हेल्प मी ओके, आई विल हेल्प, आई हैव एन आइडिया, आपको मैं निकालती हूँ। ओहो ओहो, ये देखो हमारा प्यारा भारत, ये है इंडिया का फ्लैग। वाह, ये भारत माता की जय, भारत माता की जय। वाह, ये गाड़ी देखो। ओहो, ये टकलू यहाँ क्या कर रहा है, ज़रूर इसने कुछ इसके नीचे छुपा के रखा है। चलो देखते हैं। चलो तुम साइड में आओ और हमारे डंपर ट्रक में बैठो जाके। वाह, चलो देखते हैं, यहाँ पे खुदाई करते हैं। ओ माय गॉड, इसने यहाँ पे एक जानवर को छुपा रखा था। कितना गंदा है ये टकला। ओ माय गॉड, हमने इसको बचा लिया। थैंक यू वेलकम। आप चलो यहाँ बैठो, हम आपको घर छोड़ देंगे। वाह, और देखते हैं यहाँ पे क्या है। वाह, यहाँ पे एक गैंडा है। चलो इसकी भी हेल्प करते हैं हम लोग। आओ आओ, हमारे डंपर ट्रक में आओ। ये लोडिंग हो गई, और देखते हैं। वाह, ये देखो, इस गोट को भी ले चलते हैं। चलो बैठो। ओहो, ये तो इसके ऊपर खड़ी हो गई जाके। नहीं, यहाँ साइड में बैठो, किसी के ऊपर नहीं बैठते हैं। चलो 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 चलो, बूम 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 बूम।
ओहो ये क्या, यहाँ पे एक गुड़िया गिरी हुई है, इसकी भी हेल्प करनी पड़ेगी। आओ गुड़िया निकलो निकलो। ओहो थैंक यू मुझे बचाने के लिए। चलो हमारे डंपर ट्रक में बैठ जाओ। ओहो अब हम लोग जा रहे हैं। अगर हमारा चैनल आपको पसंद आया हो, वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। बाय बाय।